से बड़ी खबर, लगातार मूसलाधार बारिश से प्रदेश के सबसे बड़ा बांध रिहंद बांध खतरे के निशान के करीब। लगातार मूसलाधार बारिश, जल स्तर 669 फीट पार करने के बाद रविवार को रात बांध के 5 फाटक खोले गए। रविवार की शाम से बांध में पानी का इनफ्लो अचानक बढ़ने से खोला गया फाटक। 5 फाटकों को 16 फीट खोलकर लगातार भरे अधिकतम पानी को किया जा रहा डिस्चार्ज। 300 मेगावाट बिजली का भी किया जा रहा उत्पादन। फाटक खोलने और टरबाइन से पानी छोड़ने के बाद लगभग 42,000 क्यूसेक पानी हो रहा डिस्चार्ज। निचले इलाके में बाढ़ का खतरा देखते हुए ग्रामीणों को सुरक्षित स्थान जाने की अपील। बीते 28 से 31 जुलाई और 4 से 8 अगस्त को बांध का फाटक खोलकर किया जा चुका बांध से पानी का डिस्चार्ज। पिपरी थाना क्षेत्र स्थित प्रदेश का सबसे बड़ा रिहंद बांध। गांव में हो शमशान घाट का